हेलो फ्रेंड्स जय जगन्नाथ नमस्कार मु आज आपन को देखिबे एक सुंदर जलप्रपात एक अपहंच इलाका एठी जीवाटा कष्टकर कहीं एठा को जीवा पई रास्ता नहीं तेणु आपण माने जानिथिबे कांजीपाणी घाटी कांजीपाणी ठारू तेलुगु जीवा रास्ता रे एही जलप्रपातटी पड़े एवं केवल वर्षा दिने यह देखा जाय थाए जो माने एही रास्ता दे जाइचंते निश्चित रूप से जलप्रपातटी देखिथिबे दूररू कहीं एठा को जीवाई रास्ता नहीं जीवा भारी कष्टकर तेलकु टू कांजीपाणी गला बेले यह डाहाण पार्श्व पड़ी था और कांजीपाणी ठारू तेलकु आसिले यह बाम पार्श्व पड़ी था जो मैंने रास्ता दे जाइए निश्चित रूप से ये जलप्रपात देखिए भारी सुंदर केवल वर्षा दिन ही देखा जाए जीवाई कष्टकर विपदपूर्ण तेणु एठा को जीवाई चेष्टा करवाटा वृथा तेणु निश्चित ये रास्ता दे जदि आप जाऊँगी ये जलप्रपात छेड़ा हो कि देखु सुंदर घंच जंगल मध्य यही जलप्रपातटी अवस्थित यही जलप्रपातर कौन ना ना तेणु आपण मानक अनुरोध एक सुंदर नाटी रे नामित करूँ ये जलप्रपातटी धन्यवाद चलतु पूरा वीडियो टी देखा केमती जंगल घंच जंगल भितर जलप्रपातटी और सुंदर परिवेश मध्य जलप्रपातटी From the start, from the start.